हम थोड़ी बहुत नेकी कर लेते हैं, नमाज पढ़ लेते हैं, हम समझते हैं कि देखो उसने दाढ़ी नहीं रखी हुई, यार वो फारिग बंदा है, उसने हिजाब नहीं किया हुआ, इसको तो इस्लाम का कख नहीं पता, इसको तो कुछ पता ही नहीं है। और हम कंप्लेन करते हैं लोगों के बारे में, वो ऐसा है, वो फला है। दिस इज नॉट द राइट एटीट्यूड। ये बात आप जान लो, अल्लाह ताला ने ही आपको हिदायत दी है। कुछ अरसा पहले यू वर इन देयर शूज, आप भी वैसे ही कर रहे थे। तो जिस अल्लाह ने आपका दिल बदला है, प्लीज मेक दुआ फॉर योर ब्रदर्स, उनके लिए दुआ करें ताकि अल्लाह ताला उनके भी दिल को बदल दें। दिस इज द राइट अप्रोच।